प्यारे बच्चों, जो कुछ करना था कर लो, अब्बू आ रहे हैं। अरे भाई ये क्या, तुम्हारी तो शक्ल ही बदल गई। शक्ल ही नहीं चौधरी साहब, इसके इरादे भी बदल गए। ये कहता है अब हमारे साथ काम नहीं करेगा। डीजे मनोहर राणा। क्यों भाई? अब आपको एक ऐसी खबर दिखाएंगे जिससे आप शायद चिंता में पड़ जाएं। Arkada altar karbar, kırkada kırgar karbar, kırgar karda ağar karbar, altar karda markar karbar. Hepdirede evi gireceğiz otur, evi gireceğiz oturgan hepdirene eşi maşıp otur. Gülüm. ऐसा लगा मेरा मजाक। डीजे मनोहर राणा।